हेलो फ्रेंड, स्वागत आप सबका हमारे चैनल पर। शुरू करते हैं आज की कहानी से। एक बार एक चिड़िया जंगल में गाना गा रही थी। तभी एक किसान उसके पास से कीड़ों से भरा एक संदूक लेकर गुजरा। चिड़िया ने उसे रोका और पूछा, तुम्हारे संदूक में क्या है और तुम कहाँ जा रहे हो? किसान ने जवाब दिया कि उस संदूक में कीड़े हैं। वह बाजार में उसे बेचकर बदले में पंख खरीदेगा। चिड़िया ने कहा, पंख तो मेरे पास भी हैं, मैं अपना एक पंख तोड़कर तुम्हें दे दूंगी और तुम बदले में मुझे कीड़े दे देना। किसान ने पंख लिया और उसे एक कीड़ा दे दिया। उसके बाद रोज ही सिलसिला चलता रहा और एक दिन ऐसा आया कि उसके पास अब देने के लिए एक पंख भी नहीं बचा था। वह अब उड़कर कीड़े भी नहीं ढूंढ सकती थी। वह बद्धी दिखने लगी और उसने गाना गाना भी छोड़ दिया और जल्द ही वह मर गई। देखो यार, ये कहानी सुना के मैं तुम्हें निराश नहीं करना चाहता, लेकिन सच्चाई यही है। ज़िंदगी में जो रास्ता हमें आसान लगता है, एट द एंड लास्ट के अंदर हमें वही सबसे ज़्यादा मुश्किल में डालता है। इसलिए ज़िंदगी में हमेशा आसान रास्ते ढूंढना अच्छा नहीं है। हमें ज़िंदगी में मुश्किलों का सामना भी करना चाहिए, वरना अंत में हमारी भी हालत उस चिड़िया जैसी होगी। तो यार, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ तुम्हें वीडियो पसंद आई। थैंक यू।